हेलो एवरीवन। तो आज की मिनी व्लॉग की शुरुआत होती है इस प्यारे सी क्यूटी से। तो आज के व्लॉग में ज़्यादा कुछ खास नहीं है। तो इसके बाद मैं चली जाती हूँ खेत, क्योंकि मुझे खेतों से हरी सब्जियाँ तोड़नी थी। तो खेत जाते जाते मैं लग जाती हूँ मटर खाने। तो अभी मौसम भी एकदम साफ सा है। तो इसके बाद मैं चली जाती हूँ वहाँ जहाँ से मुझे हरी सब्जियाँ तोड़नी थी। तो ये रही वो हरी सब्जी जिसको भाजी कहता है। तो मैं लग जाती हूँ इन्हें तोड़ने, और तोड़ते तोड़ते एकदम से इतनी तेज़ बारिश हो जाती है कि मुझे भाग भाग के घर जाना पड़ता है। तो घर जाके मैं सब्जियाँ धोती हूँ और बारिश भी रुक जाती है। और बारिश रुक जाने के बाद कभी कुछ ऐसा है, तो शाम तक भी फिर मौसम साफ़ हो जाता है, धूप लग जाती है। तो हम लग जाते हैं चेरिया खाने। तो आज के व्लॉग की एंडिंग होती है इन गुलाब से। तब तक ले बाय बाय।